Next question is on your screen. What is that if integral from 0 to k 1 upon 2 plus 8x square into dx. This is equals to what? Pi by 16. Yes. ये थोड़ा सा new type का question है आपके front में. Then what? Find the value of what? K. Right? Then find क्या करना है आपको? किसकी value? K की value. ठीक है, तो अब हम find out करते हैं K की value. वो भी आप किस तरह से find out करोगे? By using what? ये जो आपको यहाँ पर रिलेशन गिवन है, यानी जो क्वेश्चन में गिवन है, वो उसका यूज़ करके हम फाइंड आउट करेंगे व्हाट वो के की वैल्यू. ओके, अब कैसा फाइंड आउट करेंगे हम वे वैल्यू? तो देखिएगा, एज इट इज़ लेफ्ट हैंड साइड. देखिएगा, अभी तक के हमारे फ्रंट में लेफ्ट हैंड साइड का क्वेश्चन था. ठीक है, तो हम सेम उसी प्रोसीजर से इसको क्या करते हैं? इंटीग्रेट करते हैं. ओके, सो इन इंटीग्रेशन जस्ट लुक एट द फंक्शन. Which type of function is this? What? In the form of what? Function, this function. So this question is fit in which form? Some special integral form, right? कौन से form में ये fit हो रहा है हमारा question? In some special integral. So that's why क्या करेंगे आप यहाँ से, ये जो आपके पास ये x square का coefficient क्या make करेंगे हम? Unity make करेंगे. ठीक है, for that 1 upon 8 divided by 8 and what? Multiply by 8. So you will get what? हम वहाँ से 8 common ले लेते हैं. मैं step लिख कर बताती हूँ आपको. 0 to k 1 upon 2 plus 8x square whole divided by 8 and then multiply by what? 8 into what? dx. This is equals to what? Pi by 16 as it is. Right hand side क्या करेंगे हम? As it is write down करेंगे. Then after, ये जो आपके पास 8 है, ये 8 को हम क्या करेंगे? Outside the integral write down करेंगे. और ये जो 8 होगा, इसको आप क्या करोगे? Separate करके write down करेंगे. ठीक है? So in next step you will get what? हमने ये डिवाइड करके राइट डाउन किया है. देन आफ्टर दैट सिंप्लीफिकेशन करके परफेक्ट स्क्वेयरिंग टर्म में इसको हम राइट डाउन करते हैं. ठीक है, सो दिस इज़ व्हाट 1/8 इंटीग्रल फ्रॉम 0 टू के 1/ व्हाट एक्स स्क्वेयर प्लस व्हाट 1/2 होल स्क्वेयर 1/2 होल स्क्वेयर 2 1 by 4 and 1 by 4 can be written as what? 1 by 2 whole square into dx. This is what? As it is. And this is equals to what? Pi upon 16. ठीक है, अब next step में क्या calculation करते हैं हम? अब यहाँ पर use करेंगे हम which formula? Some special integral formula, because this integration is what? In the form of what? X square plus a square. So we use here x square plus a square formula. So by using that formula, you will get what? Yes, 1 upon a tan inverse of x by a. What is the formula for x square plus a square? 1 upon a tan inverse of x by a. So wo formula hum yahan par apply kar lete hai, theek hai? This 1 upon a as it is, write down in next after integration. Integrate kariyega isko. So after integrating, you will get what? 1 upon a. 1 upon a, right? So 1 upon a means what? 1 upon 1 by 2 into what? Tan inverse of what? X by a. X ke place par kya hai? X hi hai. Aur a ke place par kya hai aapke paas? 1 by 2. And write down in square bracket limits from 0 to what? K. And this is equals to what? Pi upon 16. ठीक है, दिस इज इक्वल टू व्हाट? पाई अपॉन 16. तो 1/8 एज इट इज राइट डाउन करेंगे आप. एंड देन आफ्टर दैट देखिएगा हम यहां से क्या कैलकुलेशन करते हैं. ये जो नंबर है आपके पास 1/2 विच वन? 1/2. 1/2 को हम क्या करते हैं? आउटसाइड द इंटीग्रल करते हैं. आउटसाइड जो हमने इंटीग्रेट किया है ना अभी, उस ब्रैकेट के हम आउटसाइड करते हैं. तो यू विल गेट व्हाट? 8/2. करेक्ट, तो 8/2 मीन्स व्हाट? 8/2 मीन्स व्हाट? 4. 1/4. सो हम यहाँ पर क्या राइट डाउन कर लेते हैं? 1/4. सो 1/4 राइट डाउन इन अ स्क्वेयर ब्रैकेट
tan inverse of what? इसका reciprocal करके write down करिएगा, right? ये जो number 1/2, ठीक है, ये जो number आपके पास है 1/2, 1/2 का reciprocal करके write down करिएगा. तो after taking reciprocal, you will get what? 2x. तो हम क्या write down करेंगे यहाँ पर? tan inverse of 2x, okay? tan inverse of what? 2x. And limits from what? 0 to k. And this is equals to what? pi upon 16. ठीक है? Next step. अब next step में हम क्या करते हैं? देखिएगा, यहाँ से limits put up करते हैं. तो limits put up करने से पहले मैं क्या करती हूँ यहाँ पर? ये जो number है आपका 4, 1/4. ये जो नंबर आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है, दिस वन 1/4, ये 1/4 को मैं क्या करती हूँ, कौन सी साइड शिफ्ट करती हूँ? इन राइट हैंड साइड. ठीक है, तो जब हम इसको यहाँ शिफ्ट करते हैं, 1/4 है, 4 कहाँ शिफ्ट होगा? इन न्यूमरेटर. ओके, तो 4 4 16, तो राइट हैंड साइड पे आपको क्या टर्म मिलेगा वहाँ से? पाई अपॉन 4. अब हम पुट करते हैं अपर एंड लोअर लिमिट. तो आफ्टर पुटिंग दैट यू विल गेट वॉट? tan inverse of what? 2x means what? 2x के प्लेस पर क्या पुट अप करेंगे आप? k पुट करेंगे. तो tan inverse of 2k minus what? tan inverse of what? 2 into 0, 2 into 0, you will get what? 0. तो tan inverse of 0, then this square bracket close, and this is equals to what? pi upon 4. Write on in next step. अब tan inverse of 0 means what? What is mean by this? tan inverse of 0. tan inverse of 0 means what? tan which angle's value is 0. तो tan which angle's value is 0? tan 0 is what? 0. So that's why tan inverse of 0 के place पर आपके पास कौन सा term आ जाएगा? 0. और tan inverse of 2k minus 0, you will get what? tan inverse of 2k. तो tan inverse of 2k equal to what? pi by 4. तो next step में write down करते हैं हम. Then after that, अब किसकी value find out करना है? देखिएगा आपको, yes, कौन से term की value हमको find out करना है यहाँ से? yes, 2k. 2k नहीं, only k की value find out करना है. तो अभी हम 2k consider करते हैं. तो आपको यहाँ से क्या consider करना पड़ेगा? ये जो term है tan inverse, ये tan inverse को आपको यहाँ से shift करना होगा कौन सी साइड? For further कैलकुलेशन tan inverse को हम राइट हैंड साइड में शिफ्ट करेंगे. तो आफ्टर शिफ्टिंग, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, दैट कन्वर्ट इन टू वॉट? ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन. तो 2k इज इक्वल्स टू वॉट? tan ऑफ पाई बाय 4. ठीक है, एंड वॉट इज द वैल्यू ऑफ tan पाई बाय 4? tan पाई बाय 4 इज वॉट? 1. सो 2k इज इक्वल्स टू वॉट? 1. And therefore, k is equals to what? 1/2. तो यहाँ से आपके पास किसकी वैल्यू आई? दिस वन, k इक्वल टू वॉट? 1/2. सो यहाँ पर फाइंड आउट करना था हमको k की वैल्यू, तो ये हमने फाइंड आउट कर लिया. किसकी वैल्यू? k की वैल्यू. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऑन योर स्क्रीन. इवेल्युएट द फॉलोइंग इंटीग्रल फ्रॉम 0 टू पाई बाय 2 लॉग ऑफ टेन एक्स इंटू डी एक्स. नाउ इन दिस क्वेश्चन, अब ये आपके पास यहाँ पर स्टार्ट होते हैं नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन. ओके, तो ये टाइप के क्वेश्चन को अगर आप गौर से देखते हैं तो दिस क्वेश्चन कैनॉट बी सॉल्व बाई यूजिंग सब्स्टिट्यूशन मेथड, राइट? तो मैंने आपको जब वहाँ पर स्टार्ट किया था प्रॉपर्टीज ऑफ डेफिनाइट इंटीग्रेशन, तो तभी मैंने आपसे कहा था कि कुछ जो क्वेश्चंस होंगे आपके डेफिनाइट इंटीग्रेशन के, जो कि हमारे प्रीवियस चैप्टर के इनडेफिनाइट इंटीग्रेशन के मेथड से, वहाँ पर जो भी मेथड्स हैं इंटीग्रेशन के लिए दिए हुए, उससे सॉल्व नहीं होंगे. तो दैट्स वाई यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया है विच मेथड, विच प्रॉपर्टी, विच और बाय यूजिंग विच प्रॉपर्टी यू कैन सॉल्व दिस टाइप ऑफ इंटीग्रल्स बाय यूजिंग प्रॉपर्टी ऑफ डेफिनाइट इंटीग्रेशन. तो अब यहाँ पर सोचिएगा कि हम कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे. ओके, तो कौन सी प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे? तो देखिएगा, लोअर लिमिट आपके पास क्या है? 0.
और अपर लिमिट आपके पास दी हुई है. मीन्स वॉट? दिस इज इन द फॉर्म ऑफ वॉट? यस, दिस इज इन द फॉर्म ऑफ वॉट? इंटीग्रल फ्रॉम जीरो टू ए एफ ऑफ एक्स इंटू डी एक्स. ओके, ठीक है, मैं आपके सामने क्या करती हूँ, वो प्रॉपर्टी डिस्प्ले करती हूँ. सो बाय यूजिंग दिस प्रॉपर्टी, राइट, विच प्रॉपर्टी? प्रॉपर्टी नंबर 4. सो बाय यूजिंग प्रॉपर्टी नंबर 4, व्हाट इज दैट? इंटीग्रल फ्रॉम 0 टू a एफ ऑफ एक्स इंटू डी एक्स. दिस इज इक्वल्स टू व्हाट? इंटीग्रल फ्रॉम 0 टू a एफ ऑफ a माइनस एक्स इंटू डी एक्स. सो what you have to do in this property? In this property we have to minus, right? We have to minus, I am repeating once again, we have to minus from x upper limit. ठीक है, तो upper limit को आपको क्या करना है, function में से minus करके write down करना है by using that property. ठीक है, तो अब क्या करते हैं, हम यहाँ पर वो प्रॉपर्टी अप्लाई करते हैं. सो यस, यहाँ पर हम क्या करेंगे, रिप्लेस करेंगे किसको? यस, वी रिप्लेस एक्स बाय व्हाट? पाई बाय टू माइनस एक्स. वी रिप्लेस एक्स बाय व्हाट? पाई बाय टू माइनस एक्स. तो आफ्टर रिप्लेसमेंट यू विल गेट व्हाट? सो आफ्टर रिप, सो दिस इज इक्वल टू व्हाट? इंटीग्रल फ्रॉम 0 to pi by 2 log of tan of what? pi by 2 minus x. ठीक है, तो हमने इसको रिप्लेस किया और इनटू क्या राइट डाउन करेंगे हम हियर? dx. अब नाउ वी फोकस ऑन दिस टर्म. विच टर्म? tan of pi by 2 minus x. In tan of pi by 2 minus x, we use what? Allied angle formula. क्या use करेंगे हम यहाँ पर? Allied angle formula. ठीक है, तो हम यहाँ use कर लेते हैं allied angle formula. So by using that formula, on the place of tan of pi by 2 minus x, you can write what? cot of x. So after writing that, in next step you will get what? Integral from what? 0 to pi by 2. Integral from 0 to pi by 2 log of tan of pi by 2 minus x ke place par hum kya write down karenge? cot of x. theek hai, into kya write down karenge hum? then dx. Then after that हम क्या करेंगे इन नेक्स्ट स्टेप, ये जो टर्म है आपके पास cot of x को बाय इंटर रिलेशन आप क्या राइट डाउन कर सकते हैं? यस, इंटर रिलेशन क्या राइट डाउन कर सकते हैं आप इसको? 1/tan x. तो हम राइट डाउन करते हैं इन नेक्स्ट स्टेप. देन आफ्टर दैट tan x को हम क्या करते हैं न्यूमरेटर में शिफ्ट करके. सो डिनोमिनेटर में tan x का पावर क्या था? 1. न्यूमरेटर में शिफ्ट करने के बाद उसका पावर क्या हो गया आपके पास? -1. अब बिकॉज ऑफ यू, नाउ बाय यूजिंग विच प्रॉपर्टी? लॉग प्रॉपर्टी. लॉग प्रॉपर्टी यूज करके हम क्या करते हैं, ये जो -1 है, -1 को आप कहाँ शिफ्ट कर सकते हो? फ्रंट में यहाँ पर शिफ्ट कर सकते हैं. ठीक है, बाय यूजिंग प्रॉपर्टी ऑफ लॉग. तो हम वो शिफ्ट करके राइट डाउन करते हैं. मैं फिर मैंने वो माइनस साइन आउटसाइड ही है. ठीक है, माइनस इंटीग्रल फ्रॉम 0 टू पाई बाय 2 लॉग ऑफ टैन एक्स इंटू क्या राइट डाउन करेंगे हम यहाँ पर? डी एक्स. ठीक है, देन आफ्टर दैट अगर आप ये टर्म जो आपके, विच टर्म? दिस टर्म, लॉग ऑफ टैन एक्स. दिस लॉग ऑफ टैन एक्स इज नथिंग बट वॉट? ये जो हमारा क्वेश्चन था वही आपके फ्रंट में है, तो दैट्स वाई हम क्या राइट डाउन करेंगे इसके प्लेस पर? आई राइट डाउन करेंगे. किसके प्लेस पर? ये जो पूरा इंटीग्रल आपके फ्रंट में है, ये इस पूरे इंटीग्रल के फ्रंट में हम राइट डाउन करेंगे. ठीक है, तो दिस इज इक्वल्स टू व्हाट? दिस इज इक्वल्स टू व्हाट? आई. ठीक है, तो लेफ्ट हैंड साइड में आपके पास क्या टर्म है? आई ही है, राइट. और राइट हैंड साइड में अब आपको क्या टर्म मिला है वहाँ से? माइनस आई. हम क्या करते हैं इस आई को, विच आई? दिस आई को हम इस साइड शिफ्ट करते हैं, तो आई माइनस आई यू विल गेट व्हाट? जब आप लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट करेंगे तो दिस इज इक्वल टू व्हाट? आई प्लस आई. आई प्लस आई इक्वल टू यू विल गेट व्हाट? जीरो टू आई
equal to what? 0. Therefore, what is the value of I equal to what? 0. The value of I equal to 0 means what? The integral from 0 to pi by 2 log of tan x equal to kya jayega? Aapke paas 0. So here is the solution. Theek hai? Next question is on your screen. What is that? Integral from minus 3 to 3 x cube divided by 9 minus x square into dx. Theek hai? Now look at this question and now concentrate on what? Upper limit and lower limit. Okay. So now I concentrate on which terms? Yes, upper and lower limit. Agar aap ye upper aur lower limit ko gaur se dekhte ho, this is what? Minus 3 to 3 means what? Same numbers hai, but difference in what? Signs, okay? So that's why, yahan kaun si property use hogi? Yes, correct. Aap soch chuke honge, kaun si property hai wo? Yes. So, we use here property number 8, okay? What is that? Minus a to a f of x into dx. This is equals to what? 2 into, ye integral ka answer aap kab write down karenge? Means what? Integral is format mein. आप कब राइट डाउन करोगे? When f of x is what? Even function. तो basically अभी हम क्या करेंगे इस question को solve करने के लिए? ये दो point पर focus करते हैं. Which are they? This one, this and this. ये दो points पर हम क्या करते हैं अभी focus करते हैं. हम क्या find out करेंगे? F of x even function है या f of x odd function है? तो ये आप कौन से case में use करेंगे? जब आपके पास limits सेम नंबर्स होंगे बट डिफरेंस इन व्हाट? साइन. डिनोमिनेटर जो लोअर लिमिट होगा आपके पास, लोअर लिमिट आपके पास क्या होगी? माइनस में. और अपर लिमिट आपके पास क्या होगा? प्लस में. तो तब हम यूज करेंगे वहां पर प्रॉपर्टी नंबर 8. एंड प्रॉपर्टी नंबर 8 यूज करके हम क्या करेंगे वहां? पहले फंक्शन इवन है या ऑड है वो फाइंड आउट करेंगे. ठीक है, ओके. अब क्या सपोज करेंगे आप यहां से? दिस वन, लेट जो गिवन फंक्शन है वो सपोज कर लेते हैं हम. लेट f ऑफ x इक्वल टू व्हाट? x क्यूब डिवाइडेड बाय व्हाट? 9 माइनस x स्क्वायर. ठीक है, तो अब ये फंक्शन आपके पास गिवन है बिकॉज इन इंटीग्रल दिस फंक्शन इज देयर. ओके, तो हमने इसको f ऑफ x सपोज किया है. और अब इवन ऑड फंक्शन कैसा फाइंड आउट करेंगे आप? तो इवन और ऑड फंक्शन कैसा फाइंड आउट करेंगे हम? एफ ऑफ एक्स के प्लेस पर क्या पुट करेंगे आप? माइनस. माइनस एफ ऑफ माइनस एक्स पुट करेंगे. मीन्स व्हाट? एक्स के प्लेस पर आपको क्या करना है? माइनस पुट करना है इन एफ ऑफ एक्स. ठीक है, तो एक्स क्यूब क्या है आपके पास? एक्स क्यूब. तो इसको किससे रिप्लेस करना है? माइनस से. सो माइनस एक्स क्यूब होल डिवाइडेड बाय यू विल गेट व्हाट? 9 माइनस. ठीक है, माइनस एक्स स्क्वेयर. ओके, देन अब हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं. सो आफ्टर सिंप्लीफिकेशन यू विल गेट व्हाट? माइनस एक्स होल क्यूब. यू विल गेट व्हाट? माइनस एक्स. ठीक है, माइनस एक्स क्यूब डिवाइडेड बाय 9 प्लस या माइनस. यस, व्हाट? 9 माइनस. मैं क्या करती हूँ यहाँ से देखिए, यहाँ देखिएगा थोड़ा सा राइटिंग मेथड में मिस्टेक हो गई है. ये क्या आना चाहिए आपके पास? माइनस एक्स होल स्क्वायर. ठीक है, दिस माइनस साइन एज इट इज माइनस एक्स स्क्वायर. यू विल गेट व्हाट? प्लस एक्स स्क्वायर. ठीक है, ओके. नेक्स्ट, नाउ इन नेक्स्ट स्टेप देखिएगा, दिस माइनस साइन अगर हमने आउटसाइड लिया तो दिस इज इक्वल्स टू व्हाट? एक्स क्यूब डिवाइडेड बाय 9 माइनस एक्स स्क्वायर. ठीक है, एंड दिस इज नथिंग बट वॉट योर एफ ऑफ एक्स. यस, लुक एट हियर, दिस इज वॉट? एफ ऑफ एक्स. सो दैट्स वाई इसके प्लेस पर हम क्या राइट डाउन कर लेंगे यहाँ पर? दिस माइनस साइन एज इट इज एंड दिस इज वॉट? एफ ऑफ एक्स. एंड इन लेफ्ट हैंड साइड इज वॉट? एफ ऑफ माइनस एक्स. तो आप देखिएगा जो हमारा थ्योरम का स्टेटमेंट है, थ्योरम में आपको कहा गया है कि एफ ऑफ एक्स इज
इवन फंक्शन और ऑड फंक्शन. तो इवन फंक्शन कब होता है आपके पास? ये तो ओके, अब देखिएगा हमारे पास व्हेन एफ ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू एफ ऑफ एक्स देन द फंक्शन इज व्हाट इवन फंक्शन. मीन्स व्हाट, आपने माइनस एक्स पुट किया एंड देन आफ्टर दैट यू विल गेट व्हाट एफ ऑफ एक्स. मीन्स सेम फंक्शन आपको अगर वापस रिपीट मिल रहा है एफ ऑफ माइनस एक्स पुट करने के बाद, तो तब हम क्या करेंगे वहां पर उस फंक्शन को इवन फंक्शन कंसिडर करेंगे. ठीक है, इवन फंक्शन उसको आप मानोगे. और अगर एफ ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू माइनस एफ ऑफ एक्स मिलता है सो दैट इज कॉल्ड एज व्हाट ऑड फंक्शन. तब ये कौन सा फंक्शन है हमारा? यस, दिस इज व्हाट ऑड फंक्शन. सो ऑड फंक्शन के लिए हमको क्या करना है देखिएगा. यस, बोनस है यहाँ पर कि अगर ऑड फंक्शन आ गया तो आंख बंद कर आपको क्या करना है, जो कि वन इंटीग्रल है उसका आंसर डायरेक्टली क्या राइट डाउन करना है? जीरो. लेकिन वहां आप रीजन क्या पुट अप करेंगे? एफ ऑफ एक्स इज एन ऑड फंक्शन, वेयर एफ इज एन ऑड फंक्शन. ठीक है, सो अब हम क्या राइट डाउन करेंगे यहां पर? देयर फोर व्हाट एफ इज ऑड, देयर फोर एफ इज एन ऑड फंक्शन. एफ इज एन ऑड फंक्शन, सो दैट्स व्हाई आंसर क्या आ जाएगा हमारे पास? देयर फोर इंटीग्रल फ्रॉम माइनस थ्री टू थ्री एफ ऑफ एक्स इंटू डी एक्स दिस इज इक्वल्स टू व्हाट? जीरो. मीन्स व्हाट? इंटीग्रल फ्रॉम माइनस थ्री टू थ्री एक्स क्यूब डिवाइडेड बाय नाइन माइनस एक्स स्क्वेयर इंटू डी एक्स, द आंसर ऑफ दिस इंटीग्रल इज व्हाट? जीरो. ओके, तो यहाँ पर आपको ये बात ध्यान रखना है कि आपको सबसे पहले क्या चेक करना है. अगर लिमिट अगर सेम आती है तो ऐसे केस में सिर्फ माइनस का डिफरेंस अगर रहेगा तो आप क्या चेक करेंगे कि एफ ऑफ एक्स इवन फंक्शन है या ऑड फंक्शन है. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन इज ऑन योर स्क्रीन. व्हाट इज दैट इंटीग्रल फ्रॉम माइनस वन टू वन एक्स स्क्वेयर अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वेयर इंटू डी एक्स. ठीक है, सोल्यूशन की फर्स्ट स्टेप तो पता है आपको. अब देखिएगा यहाँ पर ये क्वेश्चन को देखकर ही शायद आपको कोई अंदाजा आ गया होगा कि हमको इसको कैसा सॉल्व करना है. यस, लुक एट लोअर लिमिट एंड नाउ फोकस ऑन अपर लिमिट. अपर और लोअर लिमिट को देखने के बाद आपको ये अंदाजा ऑब्वियसली आ गया होगा कि हम इसको सॉल्व करेंगे. यस, व्हाट? बाय यूजिंग प्रॉपर्टी नंबर एट. ठीक है, मैं प्रॉपर्टी नंबर एट डिस्प्ले करती हूँ नाउ ऑन योर स्क्रीन. प्रॉपर्टी नंबर एट, नाउ लुक एट दैट प्रॉपर्टी. माइनस ए टू ए एफ ऑफ एक्स इंटू डी एक्स इक्वल टू व्हाट? 2 इंटू इंटीग्रल फ्रॉम 0 टू ए एफ ऑफ एक्स इंटू डी एक्स. ठीक है, तो अब हम किस पर फोकस करेंगे इस क्वेश्चन में? हम फोकस करेंगे व्हाट, एफ ऑफ एक्स इवन फंक्शन है या फिर क्या फोकस करेंगे आप कि एफ ऑफ एक्स ऑड फंक्शन है? तो हम चेक करेंगे कि एफ ऑफ एक्स इवन है या ऑड है. ठीक है, सो व्हाट इज एफ ऑफ एक्स हियर? एफ ऑफ एक्स इज व्हाट? एफ ऑफ एक्स, सपोज करिएगा लेट एफ ऑफ एक्स इक्वल टू व्हाट? एक्स स्क्वेयर होल डिवाइडेड बाय वन प्लस एक्स स्क्वेयर. ठीक है, अब हम क्या सब्स्टिट्यूट करेंगे यहाँ पर? एफ ऑफ माइनस एक्स, जस्ट रिप्लेस एफ ऑफ एक्स बाय एफ ऑफ माइनस एक्स. ठीक है, माइनस एक्स से रिप्लेस करिएगा एक्स को. ठीक है, तो हम यहाँ राइट डाउन करेंगे माइनस एक्स को रिप्लेस करिएगा माइनस एक्स से. दिस होल स्क्वायर एज इट इज होल डिवाइडेड बाय व्हाट? वन प्लस एक्स को रिप्लेस करिए किससे? माइनस एक्स से एंड देन होल स्क्वायर. ठीक है, चलिए अब स्क्वेयरिंग करिएगा इसकी.
Okay, so after squaring you will get what? Minus x square, you will get what? X square. Whole divided by what? 1 plus x square. ठीक है, तो f ऑफ माइनस एक्स है राइट ये आपके पास. तो दिस f ऑफ माइनस एक्स इक्वल, सो दिस f ऑफ माइनस एक्स, ये जो आपको f ऑफ माइनस एक्स है ये आपको क्या मिला है, एक्स स्क्वेयर अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वेयर. दिस इज नथिंग बट वॉट अवर f ऑफ एक्स राइट. आपका क्या है, ये f ऑफ एक्स है. मीन्स वॉट, हम नेक्स्ट स्टेप में क्या राइट डाउन करेंगे, दिस इज वॉट f ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू यू विल गेट वॉट f ऑफ एक्स. तो ये किसकी कंडीशन है, वेन वी पुट f ऑफ माइनस एक्स इक्वल टू f ऑफ माइनस एक्स, वेन वी पुट f ऑफ माइनस एक्स एंड यू विल गेट वॉट f ऑफ एक्स, देन दिस टाइप ऑफ फंक्शन इज कॉल्ड एज वॉट, इवन फंक्शन राइट. तो ये कौन सा फंक्शन आपको यहाँ पर फाइंड आउट हुआ है, दिस इज वॉट, यस इवन फंक्शन. तो हम यहाँ राइट डाउन करेंगे f ऑफ एक्स इज इवन फंक्शन. तो इफ f ऑफ एक्स, इफ f ऑफ एक्स इज वॉट, इवन फंक्शन, देन द आंसर ऑफ दिस इंटीग्रल इज गिवन बाय वॉट, यस यस, इफ f ऑफ एक्स इज इवन फंक्शन देन द आंसर ऑफ दैट इंटीग्रल इज गिवन बाय टू इंटीग्रल ऑफ f ऑफ एक्स इन टू डी एक्स. मीन्स वॉट, टू राइट डाउन करना है आपको. जब आपको ये पता लग गया है कि आपका गिवन फंक्शन इवन फंक्शन है, तो तब हम वहां पर क्या राइट डाउन करेंगे, उस इंटीग्रल का आंसर टू राइट डाउन करेंगे. इंटीग्रल फ्रॉम लोअर लिमिट क्या राइट डाउन करेंगे आप, जीरो, और अपर लिमिट आप क्या राइट डाउन करेंगे, जो वहां पर आपको क्वेश्चन में गिवन है, यानी इंटीग्रल में गिवन है. ठीक है, तो वो हम राइट डाउन करेंगे वहां पर. एंड देन क्या राइट डाउन करेंगे, जो गिवन फंक्शन है वो. मीन्स वॉट, इस इंटीग्रल को आप चेंज करेंगे, कैसा, टू राइट डाउन करेंगे, इंटीग्रल राइट डाउन करेंगे, लोअर लिमिट क्या राइट डाउन करेंगे आप, जीरो, एंड अपर लिमिट क्या रखेंगे आप, सेम रखेंगे, एंड दिस फंक्शन एज इट इज राइट डाउन करेंगे. ठीक है, तो अब हम नेक्स्ट स्टेप में राइट डाउन करते हैं वो. सो द गिवन इंटीग्रल इज इक्वल्स टू, मीन्स वॉट, जो गिवन इंटीग्रेशन का क्वेश्चन है आपके पास, डेफिनाइट इंटीग्रेशन का, उसको आप कैसा राइट डाउन करेंगे, टू इंटू इंटीग्रल फ्रॉम वॉट, जीरो टू वन, राइट दैट फंक्शन एज इट इज, एक्स स्क्वेयर अपॉन वन प्लस एक्स स्क्वेयर इंटू वॉट, डी एक्स. तो टू इंटू इंटीग्रल फ्रॉम लोअर लिमिट क्या राइट डाउन करेंगे आप, यस अकॉर्डिंग टू दैट फॉर्म्यूला या दैट प्रॉपर्टी, जीरो, ये राइट डाउन किया हमने जीरो, एंड देन आफ्टर दैट जो क्वेश्चन में अपर लिमिट है वो अपर लिमिट आप एज इट इज कीप करेंगे. ओके, अब क्या करते हैं, हम नेक्स्ट स्टेप में इसको इंटीग्रेट करते हैं. ठीक है, अब देखिएगा ये क्वेश्चन को इंटीग्रेट कैसा करेंगे आप. तो ये क्वेश्चन को इंटीग्रेट करने के लिए इंटीग्रेशन में मैंने आपको बताया था, देखिएगा क्या बताया था, इफ द डिग्री ऑफ न्यूमरेटर इज इक्वल्स टू डिग्री ऑफ डिनोमिनेटर, देन वी गो फर्स्ट फॉर वॉट, एडजस्टमेंट. ठीक है, तो हम फर्स्ट किस तरफ फॉरवर्ड होंगे, एडजस्टमेंट के लिए, कि कहीं कोई एडजस्टमेंट पॉसिबल है क्या न्यूमरेटर में, क्या हम डिनोमिनेटर फॉर्म कर सकते हैं क्या, वो हम चेक करेंगे यहाँ पर. ठीक है, अगर ये इजीली फॉर्म हो जाएगा तो हम उससे जाएंगे, या फिर हम कौन सा मेथड यूज करेंगे, लॉन्ग डिविजन मेथड. ओके, नाउ अब ये क्वेश्चन देखिएगा, ये क्वेश्चन में हम शायद इजीली एडजस्टमेंट कर सकते हैं. तो टू एज इट इज, इंटीग्रल एज इट इज, जीरो एज इट इज, अपर लिमिट एज इट इज. ओके, चलिए हम एडजस्टमेंट करके देखते हैं वहां पर. तो एडजस्टमेंट क्या करेंगे, हम डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर में फॉर्म करेंगे हम. ठीक है, तो डिनोमिनेटर में कौन सा टर्म है जो न्यूमरेटर में नहीं है, वन है वो. तो वन का हम एडजस्टमेंट बहुत इजीली कर सकते हैं. सो व्हाट, हम क्या करेंगे यहाँ पर, वन प्लस एक्स स्क्वेयर माइनस वन, बेसिकली हम प्लस वन और माइनस वन को क्या कर रहे हैं, एड एंड सब्सट्रैक्ट कर रहे हैं.
1 प्लस x स्क्वायर, दिस स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज इन टू, क्या राइट डाउन करेंगे हम, dx। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करते हैं हम, इसको हम एक टर्म सपोज करते हैं, ठीक है, और फिर क्या करते हैं, ये जो आपके पास डिनोमिनेटर है, इस डिनोमिनेटर को हम इस टर्म के साथ और इस टर्म के साथ क्या करते हैं, सेपरेट करके राइट डाउन करते हैं, ठीक है। तो जब आपने इसको सेपरेट किया, सो आफ्टर सेपरेशन यू विल गेट व्हाट, 1 प्लस एक्स स्क्वायर अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर, दे गेट कैंसिल एंड यू विल गेट व्हाट, 1 माइनस साइन एज इट इज, 1 अपॉन व्हाट, 1 प्लस एक्स स्क्वायर इंटू क्या आ जाएगा आपके पास, डी ए। और नेक्स्ट स्टेप में क्या करते हैं हम, इंटीग्रेशन सिंबल सेपरेट करते हैं, या फिर हम क्या करते हैं, इसको डायरेक्टली इंटीग्रेट करते हैं, ओके। तो चलिए इंटीग्रेट करते हैं नेक्स्ट स्टेप में, 2 एज इट इज, राइट डाउन इन अ स्क्वायर ब्रैकेट व्हाट इज द इंटीग्रेशन ऑफ 1, यस एक्स, एंड देन व्हाट इज द इंटीग्रेशन ऑफ 1 अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर, यस दिस इज व्हाट, टैन इनवर्स ऑफ एक्स माइनस व्हाट, tan inverse of x, and this limit from 0 to 1, okay. Now in write down in next step, 2 in a square bracket lower limit or upper limit, ab hum put karke write down karenge, theek hai. To lower limit kya hai, upper limit kya hai, pehle hum upper limit put karte hai na, to 1 minus what, tan inverse of 1, ठीक है, 1 माइनस टैन इनवर्स ऑफ 1, यहाँ भी हमने क्या किया है, अपर लिमिट पुट किया है, ठीक है, x के प्लेस पर 1 माइनस टैन इनवर्स ऑफ 1, फिर मिडल में कौन सी साइन, माइनस, नाउ पुट लोअर लिमिट, लोअर लिमिट आपके पास क्या होगा, 0, 0 माइनस व्हाट, टैन इनवर्स ऑफ, यस 0, एंड दिस स्क्वायर ब्रैकेट क्लोज, क्या पुट किया है हमने, अपर लिमिट माइनस लोअर लिमिट, ठीक है, अपर लिमिट और माइनस लोअर लिमिट पुट करने के बाद अब हम क्या करेंगे यहां पर, दिस 2 एज इट इज इन स्क्वायर ब्रैकेट 1 माइनस व्हाट इज टैन इनवर्स ऑफ 1, टैन इनवर्स ऑफ 1 मीन्स व्हाट, टैन विच एंगल्स वैल्यू इज 1, so which angle's value is 1, yes pi by 4, minus 0 minus 0, correct, tan inverse of 0 means what, 0, tan which angle's value is 0, 0, so that's why ये 0 आ गया है। अब देखिएगा यहाँ से हम calculation simple करते हैं, ये term अब हम क्या करते हैं, जब इसमें से minus करेंगे तो you will get what, 1 minus pi by 4, तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, ये जो नंबर 2 है आपके पास, 2 को हम क्या कर लेंगे 1 के साथ सेपरेट, और 2 को हम क्या करेंगे पाई बाय 4 के साथ सेपरेट कर लेंगे, ठीक है। सो दिस इज इक्वल्स टू व्हाट, पहले हम ये स्टेप राइट डाउन कर लेते हैं, जो रिमेनिंग टर्म है, 2 इन ब्रैकेट 1 माइनस पाई बाय 4, ठीक है, अब सेपरेशन करते हैं हम, तो सो आफ्टर सेपरेशन यू विल गेट व्हाट, 2 माइनस व्हाट, 2 पाई बाय 4, ठीक है, दिस 2 एंड 2, ठीक है, देन आफ्टर दैट 2 टूज आर 4, 4 माइनस पाई होल डिवाइडेड बाय व्हाट, 2। अब इससे ज़्यादा ये सिंप्लीफिकेशन पॉसिबल है क्या, नो, सो दैट्स व्हाई, किस इंटीग्रल का आंसर, द इंटीग्रल माइनस 1 टू 1 एक्स स्क्वायर अपॉन एक्स स्क्वायर अपॉन 1 प्लस एक्स स्क्वायर इंटू डी एक्स इज इक्वल टू व्हाट, 4 माइनस पाई बाय 2। तो अब इससे ज्यादा ये सिंप्लीफिकेशन पॉसिबल नहीं है, सो दैट्स व्हाई हियर इज द सॉल्यूशन, ठीक है। अब देखिएगा ये क्वेश्चन में आपको क्या नई बात सीखने को मिली है, यस के हमारे पास क्वेश्चन में, ये जो क्वेश्चन था इसमें लोअर लिमिट अपर लिमिट सेम थी, माइनस साइन थी, तो दैट्स व्हाई हमने क्या किया, कौन सी प्रॉपर्टी से गो थ्रू हुए हैं हम, प्रॉपर्टी नंबर 8 से गो थ्रू हुए हैं। तो हमने प्रॉपर्टी नंबर 8 से जब माइनस एक्स पुट किया तो
तो आपको क्या मिला वहां पर, एफ ऑफ एक्स दैट ओरिजिनल फंक्शन आपको वापस यहां पर प्राप्त हुआ है, राइट? तो दैट्स वाई ये कौन से टाइप का फंक्शन हुआ, एफ ऑफ माइनस एक्स, यू विल गेट व्हाट, एफ ऑफ एक्स मीन्स व्हाट, जब हमने फंक्शन में माइनस एक्स पुट किया तो आपको क्या मिला वहां पर, एफ ऑफ एक्स यानी ओरिजिनल जो आपका गिवन फंक्शन था वो आपको यहां पर फाइंड आउट हुआ है। तो दैट्स वाई दिस इज व्हाट इवन फंक्शन। तो इवन फंक्शन के केस में आज आपको ये नई बात सीखने को मिली है कि हमको क्या करना है, ये क्वेश्चन में टू इंटू इंटीग्रल ऑफ दैट क्वेश्चन राइट डाउन करना है और लिमिट्स आपको क्या लगाना है, चेंज करना है, ओके, अकॉर्डिंग टू दैट प्रॉपर्टी। तो ये क्वेश्चन में ये आपको न्यू थिंग सीखने को मिली है, ओके?